इस डीजे मिनरल रैपर हेयर। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ बिमोल एंड शिकोर का। ये देखेंगे किस में ज़्यादा खाने में अच्छा है। ये है बिमोल के साथ तुलसी मिलता है तो B1, और ये शिकोर के साथ तुलसी मिलता है SS1। तो चलिए खोल के शुरू करते हैं। हाँ, खोल दिया, तुलसी भी खोल दिया। थोड़ा मिलावट करते हैं पहले बिमोल का। ऐसे मिलावट करते हैं और अभी शिकोर का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये रहा शिकोर। और ये रहा जर्दा SS1। कौन सा बेस्ट है अभी पता चल जाएगा। दोनों का मिलावट हो गया। अभी खा के देखते हैं। पहले बिमोल का देते हैं। थोड़ा लेते हैं। हाँ, थोड़ा सा लेते हैं। अभी मुंह पर डालते हैं। अच्छा है। और अभी इसका इस्तेमाल करते हैं, खा के देखते हैं कैसे होता है। तो पता चला आज कि शिकोर से बिमोल बहुत बेहतर है, क्योंकि शिकोर में लिखा हुआ है नो तंबाकू नो निकोटाइन, लेकिन इसमें तंबाकू भी है और निकोटाइन भी है। लेकिन बिमोल में जाने जाने में है केसर का दम। बोलो जुबान केसरी।